बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो हम ये कल मैंने कुछ चीज़ें रेफरेंस मटेरियल के नाम से रेफमैट के नाम से अपलोड की है, और वो आप लिंक को क्लिक करेंगे तो आप जाएंगे गूगल ड्राइव में, जाएंगे स्टोर है, वहाँ से आप डाउनलोड करेंगे। डाउनलोड करने के बाद आप अपने सिस्टम में इसको सेव करेंगे, और अगर वो जिप फाइल है तो आपके पास जिप का सॉफ्टवेयर होना चाहिए। तो उसमें वो होगा तो वो खुलेगा, उसको आप राइट क्लिक करके ओपन एयर करेंगे तो वो सारी फाइलें खुल जाएंगी। पीडीएफ में है वो, और वो पीडीएफ फाइल को आप रीड कर सकते हैं, प्रिंट कर सकते हैं। तो मैंने कहा था कि एक फार्मूला आपको बताएंगे, वो फार्मूला आगे आएगा। वो सबसे पहले हमारी ये assumption थी कि हम आइडियल गैस को डील कर रहे हैं। ड्राई एयर जिसमें ऑक्सीजन और नाइट्रोजन होती है, बाई वॉल्यूम 21% ऑक्सीजन 79% नाइट्रोजन, इसको हम एक गैस तस्वर करते हैं। और ये इसके साथ जो मिक्स्ड है वो स्टीम है, सुपर हीटेड स्टीम है, लेकिन वो इतने लो प्रेशर पर है कि P=MRT लॉ को फॉलो करती है। इसीलिए इस टेम्परेचर और प्रेशर पर स्टीम जो सुपर हीटेड है उसका टेम्परेचर रिलेटिव टू इट्स क्रिटिकल टेम्परेचर वेरी हाई, और प्रेशर रिलेटिव टू क्रिटिकल प्रेशर बहुत लो है। इसलिए ये वो कंडीशन है जो एक गैस को आइडियल गैस बनाती है, यानी P=MRT P=MRT का फार्मूला लग सकता है। तो 1 kg की M=1 kg होगा तो P=RT लगेगा। तो P=RT स्मॉल v जो है ना वो रेसिप्रोकल होता है डेंसिटी का, ρ=1/v, और v इसको P को इधर क्रॉस मल्टीप्लाई था, P=RT। तो अगर आप P को राइट साइड पे ले जाए तो नीचे आ जाएगा, तो V=RT/A। तो RT/P है। तो व्हाट इज P है? दिस इज पार्शियल प्रेशर ऑफ एयर, ओनली एयर विदाउट स्टीम। तो वो है टोटल प्रेशर, हवा का टोटल प्रेशर जो 1 एटमॉस्फेरिक प्रेशर होता है, और उसकी वैल्यू ये है 101.32 पास्कल, 101,325 पास्कल या 101.325 किलो पास्कल। तो लेकिन आप फार्मूले में पास्कल लिखेंगे, डेसिमल नहीं होगा, तो 1,01,325 लिखेंगे पास्कल। तो वो यहाँ पी वो होगा पीटी का मतलब पी टोटल इज इक्वल टू दिस PA प्लस PS, एयर ड्राई एयर प्रेशर प्लस steam. S stands for steam, superheated steam present in air which is moisture. तो यहाँ से हम PS इज इक्वल टू, हमें PS चाहिए, PT तो मालूम होता है, एटमॉस्फेरिक प्रेशर हमें ये मालूम है 101,325, 1,01,325 पास्कल जो है ना वो PT है। R ऑफ एयर हमें मालूम है 287 जूल्स पर केजी केल्विन, इट इज गैस कांस्टेंट, स्पेसिफिक गैस कांस्टेंट ऑफ एयर। T वो ड्राई बल्ब टेम्परेचर है जो एयर का आपके पास है, और स्पेसिफिक वॉल्यूम एयर की डेंसिटी का रेसिप्रोकल है। एयर की डेंसिटी 1.2, नॉर्मल रूम टेम्परेचर पर 1.2 kg पर मीटर क्यूब होती है। तो ये सारी चीजें हमें मालूम है राइट साइड पे, तो वी कैन कैलकुलेट PS। इसके अलावा कोई तरीका नहीं है इसको मालूम करने का। तो जब PS मालूम हो जाए तो फिर हम साइक्रोमेट्रिक चार्ट में उसकी वैल्यू PS वर्सेस अदर प्रॉपर्टीज जो है ना हम उसमें कंप्यूटराइज करके ग्राफ बनाते हैं, और ये वो ग्राफ है जिसको हम साइक्रोमेट्रिक चार्ट कहते हैं, ये इस तरह का। लेकिन एक्चुअल चार्ट मैं आपको बाद में दिखाऊंगा। उसके बाद हमने ये चीजें डिस्कस की थी, प्रोसेस, स्ट्रेट लाइन लॉ और स्टैंडर्ड बैरोमीट्रिक प्रेशर आपको बता दिया। फिर ये फार्मूला आया था, अब हमने PS कैलकुलेट कर लिया ऊपर, तो PS को यहाँ डालेंगे इस फार्मूले में। PT हमें मालूम है, PS मालूम है, तो इसमें से PS अननोन था, तो PS मालूम करने का तरीका हमने ऊपर बता दिया। 0.622 क्या है? ये एक्चुअली रेशियो है। जब आप PV=RT फॉर एयर इज इक्वल टू PV=RT फॉर स्टीम इक्वेट करेंगे तो उनकी दोनों की रेशियो निकालेंगे, तो उससे आपको ये रेशियो मिलेगी 0.6। दिस इज रेशियो ऑफ R ऑफ एयर डिवाइड बाय R ऑफ स्टीम, तो दैट इज 0.622। तो W=0.622 PS/PT माइनस PS। तो इसको मैं डिराइव मैंने ज़बानी कर दिया है, अगर रिटर्न में डेरिवेशन चाहते हैं टेक्स्ट बुक में ये दिया हुआ है, आप चैप्टर 3 में देख सकते हैं। तो W इज ऑलमोस्ट लीनियरली प्रोपोर्शनल टू PS। तो आप यहाँ देख रहे हैं कि ये 0.622 कांस्टेंट है, PT एटमॉस्फेरिक प्रेशर है, ये भी कांस्टेंट है, तो आप देख रहे हैं कि W इज इक्वल टू डायरेक्टली प्रोपोर्शनल टू PS। तो इसलिए जितना स्टीम की क्वांटिटी ज्यादा होगी, स्टीम का पार्शियल प्रेशर भी ज्यादा होगा, यानी हवा के अंदर जो स्टीम की क्वांटिटी, जिस भी मिक्सचर में जिस कंपोनेंट की क्वांटिटी यानी kg ज्यादा होती है,
उसका पार्शियल प्रेशर भी ज़्यादा होता है, लिहाजा जो उसका स्ट्रीम का पार्शियल प्रेशर है PS, वो अगर ज़्यादा होगा तो उसकी मॉइस्चर क्वांटिटी यानी क्वांटिटी ऑफ मॉइस्चर kg ऑफ वाटर वेपर, kg ऑफ स्टीम पर kg ऑफ ड्राई एयर, वो भी ज़्यादा होगा। इसका ये मतलब है कि W इज ऑलमोस्ट लीनियरली प्रोपोर्शनल टू PS अकॉर्डिंग टू दिस इक्वेशन। सैचुरेशन लाइन मैंने आपको बताया कि टेबल A1 इस बुक में दिया हुआ, ये वही स्टीम टेबल है फॉर सैचुरेटेड स्टीम। तो सैचुरेटेड स्टीम टेबल में वो जो रेशो है, जो प्रेशर वर्सेस टेम्परेचर दिया, उसको अगर ग्राफ बनाए तो सैचुरेशन लाइन बनेगी जो ऊपर ग्राफ में है। और अनसैचुरेटेड स्टेट्स वो हैं जो सैचुरेटेड लाइन के राइट साइड में है, और ड्यू पॉइंट वो है जो सैचुरेटेड लाइन के ऊपर जितने भी पॉइंट्स हो ड्यू पॉइंट को भी शो करते हैं। अगर आप ड्राई बोर्ड टेम्परेचर को वर्टिकली ऊपर ले जाएं, दोबारा देखते हैं वो डायग्राम, ये देखें, ये वॉल टेम्परेचर है कूलिंग एयर का। तो अगर इसको हम W वर्टिकली ऊपर ले जाएं तो ये जो है ये सैचुरेशन पॉइंट है। और अगर यहाँ टेम्परेचर है 40 डिग्री आउटडोर एयर का, इसको हम वर्टिकली अप लेके यहाँ टच करेगा, ये जो है ये उसका सैचुरेशन पॉइंट। ये पॉइंट 1 है। इसको अगर हम हॉरिजॉन्टली विदाउट चेंजिंग ह्यूमिडिटी लेफ्ट साइड पे टर्न करें हॉरिजॉन्टली, तो यहाँ टच करेगा तो दिस विल बी ड्यू पॉइंट। तो नीचे आप यहाँ पढ़ेंगे ड्राई बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर और ड्यू पॉइंट सैचुरेशन लाइन पे सेम हो जाता है। पॉइंट 1 की कंडीशन ये है कि W चेंज किए बगैर अब कूल करें, किसी भी एयर को आप कूल करें उसमें से मॉइस्चर रिमूव किए बगैर या ऐड किए बगैर, तो एक टेम्परेचर आएगा जिस पे उसमें से मॉइस्चर कंडेंस होना शुरू हो जाएगी। इसका प्रैक्टिकल डेमोन्स्ट्रेशन आप रोजाना करते हैं। अभी गर्मी का मौसम आ गया है, आप खुद जब ठंडा पानी पीते हैं या कोई मेहमान आता है शरबत बनाते हैं, रूह अफ़ज़ा वगैरह, तो उसमें बर्फ के टुकड़े डालते हैं और टेबल पे ट्रे में रख देते हैं। आप देखते हैं कि वो ट्रे गिलास के ऊपर या जग के ऊपर जिसमें वो ठंडा पानी रखा है, पानी के कतरे जमा हो जाते हैं, ड्रॉप्स जमा हो जाते हैं और वो टपक के नीचे आना शुरू हो जाते हैं और टेबल गीली हो जाती है, ट्रे गीली हो जाती है। ये क्यों होता है? आपका गिलास गीला बाहर से क्यों हो जाता है? इसलिए कि हवा है, हवा जब टच करती है ठंडी सरफेस से तो वो इतनी ठंडी हो जाती है कि उसका ड्यू पॉइंट आ जाता है, उसमें जो स्टीम है वो उसमें कंडेंसेशन है, सेचुरेशन पॉइंट आ जाता है। यानी कि इस सेचुरेशन लाइन में ये थी हवा का टेम्परेचर, इस और आपके गिलास का टेम्परेचर ये था अंदर बर्फ होने की वजह से। तो ये हवा इसके टच में आई तो उसका टेम्परेचर ये हो गया। तो इस टेम्परेचर पर हवा में से मॉइस्चर कंडेंस होगी, क्योंकि ये वही टेम्परेचर है जिसको हम सेचुरेशन टेम्परेचर कहते हैं। और सेचुरेशन की डेफिनेशन यही है कि सेचुरेटेड वेपर वही होता है जो दैट इज जस्ट अबाउट टू कंडेंस, और सेचुरेटेड लिक्विड वही होता है दैट इज जस्ट अबाउट टू इवेपोरेट। तो ये आपने डेफिनेशन थर्मो 1 में पढ़ी थी। तो दिस इज हाउ साइक्रोमेट्रिक चार्ज टेबल इज इंटरप्रेटेड। तो ड्यू पॉइंट ये वही है, दरअसल सेचुरेशन पॉइंट है। हवा के अंदर जो नमी है, मॉइस्चर है, स्टीम है, सुपर हीटेड स्टीम है, वो इतनी ठंडी हो जाए कि वो सेचुरेशन पॉइंट आ जाए, सेचुरेशन टेम्परेचर आ जाए उस पार्शियल प्रेशर पर, तो इसको हम कहते हैं ड्यू पॉइंट। तो साइक्रोमेट्रिक चार्ट की मदद से हम ये मालूम कर सकते हैं, हॉरिजॉन्टली ट्रेवल करें, लेफ्ट साइड पे सेचुरेशन लाइन जब टच करेंगे वहां नीचे टेम्परेचर पढ़ लेंगे, वो उसका ड्यू पॉइंट है, वही उसका वेट बल्ब टेम्परेचर है और वही उसका ड्यू पॉइंट भी है। तो कांस्टेंट रिलेटिव ह्यूमिडिटी वो जो लाइन है वो हम आपको दिखाएंगे। तो सबसे पहले रिलेटिव ह्यूमिडिटी की डेफिनेशन देखें। इट इज डिफरेंट फ्रॉम ह्यूमिडिटी रेशियो W। W इज नॉट phi, phi इज नॉट W, phi इज जस्ट प्रेशर रेशियो, W इज मास रेशियो। W इसका मतलब ह्यूमिडिटी रेशियो, और ह्यूमिडिटी रेशियो का मतलब है मास ऑफ स्टीम प्रेजेंट इन 1 kg ऑफ द एयर। तो मास ऑफ स्टीम इन 1 kg पर WS डिवाइड बाई W एयर। तो वो एक रेशियो है, मास रेशियो है। लेकिन यहाँ देख रहे हैं PS अपॉन PS डबल प्राइम, तो ये डबल प्राइम डबल कामा जो लगे हुए इसके ऊपर है, ये सुपर स्क्रिप्ट है। तो ये सेचुरेटेड वाला प्रेशर, वो प्रेशर जो सेचुरेशन लाइन पे आ जाए उसको हम कहते हैं PS डबल प्राइम। और PS जो है ना वो अनसेचुरेटेड एयर का प्रेशर। अनसेचुरेटेड एयर प्रेशर डिवाइड बाई उसी टेम्परेचर विदाउट चेंजिंग टेम्परेचर, उसमें इतनी मॉइस्चर ऐड करेंगे वो सेचुरेट हो जाए, तो उसका उस वक्त जो प्रेशर अटेन होगा उसको हम PS डबल प्राइम कहेंगे। और PS अपॉन PS डबल प्राइम इज phi। ये phi नोटेशन है रिलेटिव ह्यूमिडिटी। ये रेशियो है, इसके कोई यूनिट नहीं है। इसको 100 से मल्टीप्लाई करेंगे तो ये परसेंट हो जाएगा। तो अमूमन कहते हैं जी हवा में नमी का तनासुब 60% है,
तो उसका मतलब यह है कि उसकी फाई 60% है, तो परसेंट हटा दें तो 0.60, दैट इज रेशियो ऑफ पी एस अपॉन पी एस डबल डैश, और इसी को हम नमी का तनासुब कहते हैं, जो कि उर्दू में इंतहाई बकवास लैंग्वेज है, टेक्निकल लैंग्वेज उसमें आ ही नहीं सकती। रिलेटिव ह्यूमिडिटी में और हवा के तनासुब में कोई तर्जुमा नहीं है सही। तो रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो है दैट इज पी एस अपॉन पी एस डबल डैश। तो उसको आप ग्राफिकली यूं समझ लें, ये रहा कि अगर ये 1 है, इसको 0.2 ले लें, इस 0.2 को नीचे ड्रॉप करें वर्टिकल लाइन, तो यहाँ आप उसका टेम्परेचर पढ़ लेंगे, पर कीजिए वो 30 डिग्री सेंटीग्रेड है, ड्राई वर्क टेम्परेचर खिलाएगा वो 3 dB, यानी dB में ड्राई वर्क। तो ये उसका टेम्परेचर, लेकिन यहाँ से हम वर्टिकली आप इस लाइन को ऊपर ले जाएं, यहाँ टच कर लें, तो ये इसका प्रेशर है PS, इधर प्रेशर इधर पड़ते हैं, इसका प्रेशर PS है, और ये जब टच करके वर्टिकली इधर टच करेगा तो इसका प्रेशर ज्यादा है, सैचुरेट होने के बाद उसका प्रेशर ज्यादा होगा। तो ये जो रेशियो है दिस प्रेशर P2 डिवाइडेड बाई P2S, तो P2S प्राइम, तो इसको हम कहेंगे रिलेटिव ह्यूमिडिटी। और इसकी लाइनें आपको इस तरह करने की जरूरत नहीं, इसकी लाइनें लगी हुई हैं। तो 0.2 से जो लाइन यहाँ इस तरह यूं, जिस तरह ये है सेचुरेशन लाइन, इसके पैरेलल तकरीबन इधर एक लाइन गुजरेगी, जो 2 में से गुजरेगी उसके ऊपर होगा 80%, 60%, 90% लिखा होगा, तो दिस में यू कैन फाइंड। इसलिए 0.1 में से जो लाइन इस तरह कर्व यूं गुजरेगी वो उसकी रिलेटिव ह्यूमिडिटी पड़ी जाएगी। तो एक्चुअल चार्ट में हम आपको फिर दिखा देंगे। फिलहाल ये स्केलेटन चार्ट इसमें कोई वो नहीं है, क्या नहीं है, कोई डेटा नहीं है, खाली डेटा नहीं है, खाली बस डायग्राम है कंसेप्ट क्लियर करने की। तो अब हम एक और चीज हम आपके साथ शेयर करते हैं, एक्चुअल साइक्रोमेट्रिक आपको दिखाते हैं। ये है एक्चुअल साइक्रोमेट्रिक डायग्राम आपके सामने, ये आ गई है, और इसको हम सीधा कर लेते हैं। ये क्लॉकवाइज रोटेट होगी, सीधी होगी डायग्राम। आपके सामने ये जो डायग्राम है इसको हम साइक्रोमेट्रिक डायग्राम कहते हैं, और इसमें देखें कितनी कंजेस्टेड है, कितनी घनी है, इसमें पढ़ना मुश्किल हो रहा है, लेकिन यही वो डायग्राम है जो एक्चुअल डेटा इसमें, बेशुमार इसमें डेटा है। इसमें हर पॉइंट पे आपको एंथैल्पी, ड्राई बल्ब टेम्परेचर, वेट बल्ब टेम्परेचर, ह्यूमिडिटी रेशियो, रिलेटिव ह्यूमिडिटी, सारी चीजें आपको उसी ग्राफ में मिल जाती हैं, और ये अच्छा खासा कैलकुलेटर है। तो इसके आप टाइटल पढ़ें, अशरे साइक्रोमेट्रिक चार्ट नंबर 1, ये कहलाता है चार्ट नंबर 1। दूसरा इसमें लिखा हुआ है नॉर्मल टेम्परेचर, तीसरी पॉइंट इसमें लिखा हुआ है सी लेवल। तो ये सी लेवल इसलिए लिखा है कि ये स्टैंडर्ड प्रेशर, बैरोमीट्रिक प्रेशर इस पर अप्लाई होता है। 101.325 किलो पास्कल स्टैंडर्ड प्रेशर के लिए वैलिड है, सी लेवल के लिए वैलिड है। हमारे पहाड़ी इलाकों में, नॉर्दर्न एरिया में वैलिड नहीं होगा, क्योंकि वो तो जमीन से, समंदर के लेवल से 8000 मीटर तक बुलंद है, K2 8600 मीटर बुलंद है, और दूसरे जो पहाड़ है कम अज कम गिलगित में 6000 7000 मीटर बुलंद है, तो वहाँ वहाँ जो टोटल प्रेशर 101 नहीं होगा, हो सकता है 80 किलो पास्कल हो सकता है 90 किलो पास्कल हो। तो इसलिए उसके लिए चार्ट वैलिड, उसके लिए आपको अशरे को अप्लाई करना होगा। मुझे पहले तो उस जगह का प्रेशर मालूम होना चाहिए, आपका नहीं मुझे 80 या 90 वाला प्रेशर है, या फिर इक्वेशन की मदद से, आइडियल गैस लॉस की मदद से आपको ये इस प्रेशर पर खुद कैलकुलेशन करनी पड़ेगी, और कंप्यूटराइज उसको करना पड़ेगा, एक्सेल वर्कशीट में फॉर्मूला पुट करके आपको खुद कैलकुलेट करनी होगी। तो उसका भी एक हल है कि इंटरनेट पे एक कैलकुलेटर आते हैं, यानी ऑनलाइन कैलकुलेटर होते हैं, आप उस वेबसाइट पे जाएंगे तो आप डेटा इनपुट करेंगे, बॉक्स में, जिस तरह गूगल में सर्च मारते हैं, वहाँ सर्च में आप सिर्फ लिखेंगे बैरोमीट्रिक प्रेशर ये है और एटमॉस्फेरिक टेम्परेचर ये है, तो बताइए इसका जो है ना रिलेटिव ह्यूमिडिटी क्या होगी, डेंसिटी क्या होगी, और ह्यूमिडिटी रेशियो क्या होगी, एंथैल्पी क्या होगी, वो खुद ब खुद एक टेबल की शक्ल में आपके सामने सारा डेटा आ जाएगा। लेकिन आपको वो यूज नहीं करना, आप प्रैक्टिकली फील्ड में जाएंगे, फिर आपको सॉफ्टवेयर भी मिलेंगे और सब कुछ मिलेगा, सीडी भी होगी और इंटरनेट भी होगा, तो आप वहां से कैलकुलेट करेंगे। फिलहाल आप मैनुअली करेंगे, सिर्फ 101 किलो पास्कल के लिए करेंगे। और लेफ्ट साइड पे आप देख रहे हैं ये डी बनी हुई, ये क्या है, मैंने इसका जिक्र कर चुका हूँ, ये वो डी है जिसमें मैंने इलाज कर दिया है
ये डी, ये आप देख रहे हैं पूरी डी, आप देख रहे हैं कि ये इसका सेंटर है और ये कर्व है, डी डी की शक्ल बनती है। और आप देख रहे हैं कि यहाँ अंदर क्या लिखा हुआ है, सेंसिबल हीट डिवाइड बाई टोटल हीट, यानी सेंसिबल हीट डिवाइड बाई टोटल हीट को हम कहते हैं एस एच आर, एस एच आर या एस एच एफ। एस एच का मतलब होता है सेंसिबल हीट, आर का मतलब होता है रेशो, या एफ का मतलब होता है फैक्टर। तो अगर वो एस एच एफ है तो सेंसिबल हीट फैक्टर कहलाता है, बस जबान का फर्क है, एक बात चीज एक ही। तो एस एच आर का मतलब रेशो होता है, तो सेंसिबल हीट रेशो कहलाएगा। तो सेंसिबल हीट वो है जो सिर्फ टेम्परेचर डिफरेंस की वजह से कैलकुलेट होती है, उसका फार्मूला सिंपल है फॉर आइडियल गैस, सेंसिबल हीट इज क्यू एस इज इक्वल टू सी पी मल्टीप्लाइड बाई डेल्टा टी, सी पी डेल्टा टी टेम्परेचर डिफरेंस। अगर पहला टेम्परेचर 25 है, उसके बाद गर्म होकर उसको 30 कर दिया तो डेल्टा टी 5 हो गया, तो 5 मल्टीप्लाइड बाई सी पी ऑफ एयर, सी पी ऑफ एयर इज 1.005। तो ये तकरीबन ऑलमोस्ट 1.005, ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो ये एक्चुअली टेम्परेचर के बराबर उसकी एंथैल्पी हो जाती है, तो यू कैन कैलकुलेट एंथैल्पी। लेकिन ये भी इस मकसद के लिए नहीं है, ये इस मकसद के लिए कि जब आप कूलिंग लोड कैलकुलेशन करेंगे चैप्टर 4 में, कि वो उसमें आपको पहले पता करना होगा व्हाट इज सेंसिबल हीट, व्हाट इज लेटेंट हीट, व्हाट इज टोटल हीट। लेटेंट हीट वो है जो हम बाद में पढ़ाएंगे, जो सिर्फ मॉइस्चर रिमूव करने से आपको मिलती है। मॉइस्चर कॉन्स्टेंट टेम्परेचर पर रिमूव होता है, कंडेंसेशन होती है। मैंने आपको बताया था गिलास की मिसाल की दी थी, सैचुरेशन टेम्परेचर आ जाता है तो कॉइल की सरफेस जब इतनी ठंडी हो जाए जो कि उसके ऊपर से हवा गुजर रही है, उसमें से नमी कंडेंसेट बन के गिरना शुरू हो जाए, तो उसको हम कहते हैं सैचुरेशन। अब वो हीट, लेटेंट हीट ऑफ वेपराइजेशन रिमूव करता है वो आपका एयर कूलर, तो ये उसका कूलिंग लोड कहलाता है, लेकिन लेटेंट कूलिंग लोड कहलाएगा। लेकिन उसका टेम्परेचर भी ज्यादा था, हवा का टेम्परेचर अगर 27 था रूम एयर का, और कॉइल का टेम्परेचर 14-15 से ज्यादा नहीं होता, 13 डिग्री होता है, तो 14 और 13 और 25 में 10-11 डिग्री का फर्क है, तो उसकी वजह से सीपीटी होगा, तो वो सीपीटी इज सेंसिबल हीट। और ये जो कंडेंसेशन वाला है वो दैट इज लेटेंट हीट ऑफ वेपरेशन, तकरीबन 2500 किलो जूल्स पर केजी होता है। एक यानी किलो स्टील को पानी बनाने के लिए, कंडेंस करने के लिए तकरीबन 2600 या 2500 किलो जूल्स हीट रिमूव करनी होती है। वो लेटेंट हीट होती है और कांस्टेंट टेम्परेचर पे होती है, यानी टेम्परेचर चेंज किए बगैर हवा में से नमी निकाल देती है और इतना अच्छा अपनी कुर्बानी देती है, यानी कि उसकी एनर्जी कंज्यूम होती है, वो इतनी हीट रिमूव करती है आपकी कूलिंग मशीन। तो इसलिए वेट वेदर में जो हवा में नमी का तनासब ज्यादा हो, बारिश हुई हो, बारिश के बाद बाहर का टेम्परेचर 30-35-40 है और हवा में नमी 60-70-80 है, तो इम्पॉसिबल होता है कूलिंग करना ऑर्डिनरी एयर कंडीशनर के लिए। जो एयर कंडीशनर 1 टन का था वो आधे टन के बराबर कूलिंग नहीं करेगा। क्यों? कूलिंग बेचारा कर रहा है लेकिन लेटेंट कूलिंग कर रहा है, उसकी मजीद कैपेसिटी नहीं है, लेटेंट कूलिंग बहुत ज्यादा करनी पड़ती है। तो इसलिए ये रेशो मालूम करना बहुत जरूरी है कि सेंसिबल हीट रेशो क्या था। नॉर्मल वेदर में वो होता है 0.7, यानी कि सेंसिबल हीट जो ना टोटल हीट का 70% होता है, 30% लेटेंट हीट होती है। तो उस रेशो की मदद से ये जो प्रोसेस होता है कूलिंग का यूं होता है, यूं टेढ़ा। तो ये इस पॉइंट को 1 को अगर 70% का है, ये रही, ये 1, ये क्या 5 है, ये 10 है, और सॉरी ये अंदर वाली लाइन पड़े, ये बाहर वाली लाइन नहीं, बाहर वाली और चीज है। ये बाहर वाली लाइन क्या है? एंथैल्पी टू ह्यूमिडिटी रेशियो, एंथैल्पी टू ह्यूमिडिटी, यानी डेल्टा एच अपन डेल्टा डब्ल्यू, ये बाहर वाली लाइन है। ये भी ये प्रोपोर्शनल है, टोटल हीट डिवाइडेड बाय लेटेंट हीट के प्रोपोर्शनल है। इसको छोड़ दें, आप सिर्फ ये देखें अंदर वाली लाइन, ये 0 है यानी वर्टिकल लाइन है, तो ये डायरेक्ट कूलिंग एंड हीटिंग है विदाउट ह्यूमिडिफिकेशन, विदाउट एनी डिह्यूमिडिफिकेशन। और अगर 0.7 है, ये रहा 0.7, तो आप देख रहे हैं कि इस पॉइंट को इस 0.7 से मिलाए तो यूं तिरछी लाइन बनती है। इस तिरछी लाइन को आप बाकायदा पेंसिल से ड्रा करेंगे, यानी इस 0 पॉइंट को यहाँ 0.7 से ज्वाइन करेंगे। जब ये लाइन ज्वाइन हो जाएगी तो ये इस लाइन के पैरेलल, आप इसको इसके पैरेलल यहाँ आ जाएंगे और अपना पॉइंट जो है आपका रूम में से जो गुजर रहा है उसके ऊपर आ जाएंगे, और वो ये है। ये आप देख रहे हैं, ये रेफरेंस पॉइंट, इस रेफरेंस पॉइंट में से उसके पैरेलल एक लाइन ड्रॉ कर देंगे। ये वो लाइन होगी जिसके पैरेलल आपका कूलिंग प्रोसेस होगा मशीन के अंदर, कूलिंग कॉइल के अंदर, और इसका तरीका हम आपको बाद में फिर दोबारा पढ़ाएंगे।
ये गोल सर्कल ऑलरेडी प्रिंटेड है इसमें, ये रेफरेंस पॉइंट कहलाता है इस डायग्राम का। और ये देखें ये क्या है, रेफरेंस पॉइंट दरअसल टेम्परेचर पड़े उसके, ये रेफरेंस पॉइंट का टेम्परेचर ये रहा। इसको वर्टिकली नीचे आए तो ये बनता है 21, 22, 23, 24, ये 24 डिग्री 24 डिग्री। ये अशरे का ये स्टैंडर्ड 24 डिग्री है। तो ये जो सिलेंटेड लाइन मैंने कहा ये गुजर रही है, ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी पड़ती है। आप देख रहे हैं रिलेटिव ह्यूमिडिटी जो इस पॉइंट में से गुजर रही है वो 50% है। ये इसको इलाज कर रहा हूँ, ये 50% ये नजर आ रहा है आपको, ये इस पॉइंट में से गुजर रही है, ये रिलेटिव ह्यूमिडिटी। तो 50% के साथ 24 डिग्री ये ड्राई बल्ब टेम्परेचर, ये 20 है, 21, 22, 23, 24, ये लाइन उस पॉइंट में से गुजर रही है जो हमने रेफरेंस पॉइंट का है। तो ये 24 डिग्री सेंटीग्रेड ड्राई बल्ब टेम्परेचर कहलाएगा इस पॉइंट का, और 50% रिलेटिव ह्यूमिडिटी कहलाएगी, ये रेफरेंस पॉइंट है। तो इसके पैरेलल एक लाइन, अगर आप सेंसिबल हीट रेशियो कैलकुलेट कर लिए और वो 0.7 आती है, तो इसको यहाँ से ज्वाइन करके एक लाइन के पैरेलल, एक लाइन इस लाइन के पैरेलल इस पॉइंट में से लाइन गुजारेंगे। ये एक बाकी जितना भी आपका कूलिंग का प्रोसेस होगा मशीन के ऊपर वो बाद में पड़ेंगे, वो तकरीबन इधर आएगा यूँ। तो कैसे ड्रा करेंगे, सेंसिबल हीट रेशियो पहले कैलकुलेट करेंगे, फिर उसके ये लाइन ड्रा करेंगे, फिर उसके पैरेलल इधर से ड्रा करेंगे कि डिस्चार्ज टेम्परेचर कॉइल में से अगर 14 डिग्री यहाँ से ड्रा करेंगे और यूँ एक शो करेगा कि दिस इज कूलिंग प्रोसेस। सो ये है एक्चुअल साइक्रोमेट्रिक का एक्सपीरियंस। और आप देख रहे हैं कि लेफ्ट साइड पे इसको छोटा करके देखें, ये जो क्वांटिटी लिखी है ढालती है किलो जूल्स पर केजी ऑफ ड्राई एयर। ये जो टेम्परेचर्स हैं ये सैचुरेशन टेम्परेचर भी हैं, ये वेट बल्ब टेम्परेचर भी हैं। ये जो लाइनें हैं ये तिरछी वाली डॉटेड डॉटेड डॉटेड, ये डॉटेड डॉटेड, ये क्या है, ये वेट बल्ब टेम्परेचर है। और ये जो सॉलिड लाइनें तकरीबन इसी डॉटेड लाइन के पैरेलल है। मैंने आपको बताया था कि वेट बल्ब टेम्परेचर और एंथैल्पी की लाइनें ऑलमोस्ट पैरेलल। आप देख लेंगे डॉटेड लाइन और सॉलिड लाइन, ये ब्रोकन लाइन सॉलिड लाइन तकरीबन पैरेलल है। ये यहाँ जाकर सैचुरेशन लाइन पे ये बराबर हो जाती है। तो ये एंथैल्पी इधर आप पढ़ लेंगे, टेम्परेचर आप नीचे पढ़ेंगे, वेपर टेम्परेचर, एंथैल्पी इधर पढ़ेंगे। तो ये पॉइंट जो यहाँ से यहाँ तक टच कर रहा है, तो इसके एंथैल्पी है 60 और उसका वेट बल्ब टेम्परेचर ये रहा 20 और ये 20 है 21, 22 यानी 21.4 जो है ना टेम्परेचर अंदाजा आ रहा है वेट बल्ब। तो दिस इज हाउ वी यूज दिस। अब लेफ्ट साइड पे आप देखें, नीचे आप देखें ड्राई बल्ब है, इधर वेट बल्ब है, इधर एंथैल्पी है। और राइट साइड पे फिर क्या है, राइट साइड पे ये हटाना पड़ेगा इसको। राइट साइड पे आप देखें ये पढ़े, ये ह्यूमिडिटी रेशियो लिखा हुआ है। दिस इज नॉट रिलेटिव ह्यूमिडिटी, रिलेटिव ह्यूमिडिटी की ये लाइन है परसेंट में, ये प्रेशर रेशियो PS अपॉन PS डबल डैश। और ये जो है ना क्वांटिटी है मॉइस्चर की ग्राम पर केजी ऑफ ड्राई एयर, ग्राम ऑफ स्टीम पर केजी ऑफ ड्राई एयर, इज कॉल्ड ह्यूमिडिटी रेशियो। इसका सिंबल W है और इसके यूनिट्स हैं, ये लिखा हुआ ग्राम्स पर केजी ऑफ ड्राई एयर। और ये इसमें लिखे देंगे 6, 8, 10, 12, 14, 16। तो इसको हम 1000 से डिवाइड करेंगे फार्मूले में लिखते वक्त, क्योंकि हम ग्राम में नहीं लिखेंगे SI सिस्टम में, इसको केजी में कन्वर्ट करेंगे। अगर 16 ह्यूमिडिटी रेशियो 16 है तो ये ग्राम्स में, इसको 1000 से डिवाइड करेंगे तो 0.016 केजी पर केजी ऑफ ड्राई एयर हो जाएगा। तो ये वो सिस्टम है जो SI में है। लेकिन अमेरिकी सिस्टम जो है ना, जिसको कस्टमरी सिस्टम ऑफ यूनिट कहते हैं CSU, तो या ब्रिटिश सिस्टम ऑफ यूनिट कहते हैं, तो उस सूरत में फिर वो पाउंड पर पाउंड होते हैं, जो कि ऑब्सोलीट हो गए, हम यूज नहीं करते। अमेरिका और बरतानिया वाले यूज करते हैं, और वहाँ भी ऐसा सिस्टम आ गया है। लेकिन कुछ लोग वो प्रेफर करते हैं जी हम दुनिया से अलग लग रहे हैं, हमारा नेशनल, वो अपनी कौमी गैरत और अहमियत दिखाते हैं कि भाई हम ज्यादा तरक्की याफ्ता है, हमारा पाउंड अभी तक चलेगा, तो हम पाउंड में ही जो है ना अपना वजन नापेंगे, हम क्यों केजी में जाएं। केजी फ्रांस वाले नापें, जर्मनी वाले नापें, रशियन नापें, हमारा उससे कोई ताल्लुक नहीं। तो दिस इज हाउ दे आर नेशनलिस्ट। और जब यही नेशनलिज्म हम दिखाते हैं कि हम पाकिस्तानी हैं, हम एशियन हैं, हम मुसलमान हैं, हम ये करेंगे, वो कह रहे हैं देखो ये तो बड़े मुतासिब लोग हैं, ये तो तासुब फैला रहे हैं, ये टेररिस्ट हैं।
वगैरह वगैरह, बड़े जाहिल लोग हैं, बड़े कमीने लोग हैं ये जितने भी वेस्टर्न वाले, तो उनसे होशियार हैं। ठीक है जी, सुन रहे हैं मेरी बात सारी? यस सर। हाँ हाँ, उनके अपने लिए अलग स्टैंडर्ड है, हमारे लिए अलग स्टैंडर्ड है, आप देखें। और उनकी नन्हे, उनकी पादरी वगैरह जो है वो बुर्के भी पहनते हैं और पर्दा भी करते हैं, और हमारी जब औरतें पर्दा करती हैं कहते हैं देखें जी इसको पर्दा उठाओ, ये तो हमारे खिलाफ तासुब फैला रहे हैं, ये तो हमें जो है ना नापाक समझ रहे हैं, अपने आप को पाक समझ रहे हैं, इनके पर्दे उठाओ, इनको जलील करो। तो दिस इज हाउ दे आर मेकिंग लॉस कि भाई पर्दा करके कोई ऑफिस में नहीं जाएगा, कोई स्कूल में नहीं जाएगा। फ्रांस में भी, लेटेस्ट अभी फ्रांस में बाकी लोग तो करके थक गए, तो उन्होंने लॉस कबूल करवा लिए। एक सिख जो है ना, आज से 60-70 साल पहले एक सिख ने इनकार कर दिया पगड़ी उतारने से, उसको पुलिस में भर्ती किया, उन्होंने कहा भाई ये क्या उतारो, हेलमेट पहना, तुम ट्रैफिक पुलिस कांस्टेबल, हेलमेट पहनो, ये पगड़ी क्या चीज? पगड़ी हेलमेट से ज्यादा सेफ है, और सेफ हो ना हो मैं तो पगड़ी नहीं उतारूंगा, और ये जो है ना मेरा कौमी निशान है और ये मेरा मजहब है, मैं इसको नहीं उतारूंगा। फिर उन्होंने लॉ बनाना पड़ा कि सिखों को पगड़ी उतारने की इजाजत है, पगड़ी ना उतारने की इजाजत है, और वो यूनिफॉर्म के साथ पगड़ी पहन सकते हैं। लेकिन हम मुसलमानों को, औरतों को बुर्का नहीं पहनने दे रहे कि बच्ची जो है ना यूनिवर्सिटी नहीं जा सकती अगर वो हिजाब पहनी, सर के रुमाल बांध देगी तो वो जो है ना बैकवर्ड हो जाएगी और वो हमारे माशरे से जुदा हो जाएगी। ये बड़े कमीने लोग अपने मामलात में बड़े कमीने तासुब करते हैं दूसरों से। अच्छा जी, तो उनको कम्युनिटी दिखाने दे, हम अपना काम करते हैं। तो दिस वाज अबाउट साइक्रोमेट्रिक चार्ट, इसको हम ऑफ करते हैं और आगे बढ़ते हैं। वहाँ फिर उसमें क्या था, लेक्चर्स में, लेक्चर्स को दोबारा शेयर करते हैं आपके साथ। ये यहाँ तक हम पहुंचे, तो ऊपर हमने डब्ल्यू दिखाया था राइट साइड पे 15, 16, 10 ग्राम वगैरह, तो उसको हम कन्वर्ट करेंगे। वैसे भी 3 मिनट बाकी हैं, रनिंग आउट ऑफ टाइम, और मैसेज आ गया है। बहरहाल डब्ल्यू का, डब्ल्यू एच भी हम इस फार्मूले से कैलकुलेट करेंगे, सी पी टी डी पी ड्राई बल्ब टेम्परेचर प्लस डब्ल्यू एच जी। एच जी इज सैचुरेटेड स्टीम की एंथैल्पी एट 0 डिग्री सेंटीग्रेड, और इसको हम कहते हैं डब्ल्यू एच जी। तो ये स्टीम टेम्परेचर आपको मिलेगी तकरीबन, मैंने बताया 2500 2600 है, किलो जूल्स पर के जी पर डिग्री सेंटीग्रेड, और ये डब्ल्यू और सी पी 1.005 किलो जूल पर के जी, एच माइनस सी पी टी, यहाँ से अब डब्ल्यू, इस फार्मूले से हमें एंथैल्पी वगैरह सब मालूम है, टेम्परेचर मालूम है, ये स्टीम टेबल से आ जाएगी एच जी, एक्चुअल एंथैल्पी भी स्टीम टेबल से आ जाएगी, और सी पी टी भी आपको मालूम है। तो ये जो है ना डब्ल्यू नहीं मालूम, तो डब्ल्यू यहाँ से कैलकुलेट किया जाता है। तो मैंने बताया पहले फार्मूला आप यूज करते हैं, उसको कंप्यूटर की मदद से ग्राफ बना लेते हैं, क्योंकि बहुत ज्यादा अमाउंट में कैलकुलेशन करनी पड़ती है हर पॉइंट पे, हर डिग्री सेंटीग्रेड पे, तो और हर रिलेटिव ह्यूमिडिटी पे, तो उसको फिर बहुत ज्यादा अमाउंट में डेटा है, उसको आप मैनुअली ग्राफ भी नहीं बना सकते, तो कंप्यूटर की मदद से आप उसको सॉफ्टवेयर के जरिए बना लेते हैं, और वो बना दिया गया है, वो आप आज से 60-70 साल से यूज हो रहा है, और वो आपके सामने है। तो ये चैप्टर 3 में एक बहुत ही जबरदस्त किस्म की डायग्राम है, इसको हम कहते हैं एडियाबैटिक सैचुरेटर। तो ये कॉन्सेप्ट क्लियर करने के लिए कि एडियाबैटिक सैचुरेशन होता क्या है। एडियाबैटिक का मतलब नो हीट ट्रांसफर, Q इज इक्वल टू 0। तो ऐसी डिवाइस बनाई गई है कि जिसको, जो इंसुलेटेड है, ये बस डक्टवर्क है, ये पाइप है, ये पाइप है, और इधर से एयर आ रही है, इधर से जा रही है। पॉइंट 1 में सर ये बुक आप कौन सी यूज कर रहे हाँ हैं? हाँ, मैं शायद आपको भेजी नहीं भेजी, तो वो रेफरेंस में नहीं भेजी, रेफरेंस मटेरियल में चेक करें, अगर नहीं है तो मैं दोबारा भेजता हूँ। ये स्टोकर एंड जॉन्स है, रेफ्रिजरेशन एंड कंडीशनिंग में स्टोकर एंड जॉन्स, उसकी पीडीएफ कॉपी है मेरे पास, मैं आपको अपलोड कर दूंगा। ठीक है जी। ठीक है सर, थैंक यू सर। अच्छा, अब ये देखिए, ये डायग्राम है, उसी बुक की है, और ये 3.10 इसका नंबर है, एडियाबैटिक सैचुरेटर है। तो ये बात को मैसेज, ये ओके, ये आपको नजर आ रहा है, ये येलो कलर का ये फ्रेम बीच में,
मुझे तो नजर आ रहा है, आपको सकता है नजर ना यस सर, आ रहा है। विंडो अवे फ्रॉम। ये अजीब सी मैसेज आता है, इसमें लिखा है प्लीज मूव दिस, और जब मूव करता हूँ मूव होता नहीं है, तो खुद ही कहीं नहीं, अब देखो खुद ही गायब हो गया, कभी फिर आ जाता है, टच करो तो गायब हो जाता है, इसको स्क्रीन को टच ना करो तो गायब हो जाता है। अच्छा बहरहाल ये जो है ना, यहाँ से लेफ्ट साइड से एयर इंटर हो रही है और बॉटम से इंटर हो रही है, टॉप से वापस जा रही है। नीचे एक यहाँ एक सन बना हुआ ट्रे बनी हुई है, इसमें एक थर्मामीटर है, ये वेट बल्ब मेजर करता है। और यहाँ एक रिसर्कुलेटिंग पंप है जो इस ट्रे में से पानी लेके यहीं ऊपर से शावर, यानी ये शावर की ट्रे में से लेके दोबारा शावर करता है अंदर ही, तो ये पंप है, इसको सर्कुलेटिंग पंप कहते हैं। और राइट साइड पे एक वाल्व है, जिस तरह डब्ल्यूसी का सिस्टम होता है कि ये फ्लोट वाल्व इसमें कांस्टेंट वाटर लेवल को मेंटेन करता है। तो ये फ्लोट अगर नीचे चला जाए, इसकी वाटर इसमें से एवेपोरेट हो रहा है, क्योंकि ड्राई एयर यहाँ से आ रही है, सारा वेपर लेके जा रही है, वेपर को स्प्रे कर रहे हैं, लिक्विड को हम स्प्रे कर रहे हैं ड्राई ड्रॉप्स की शक्ल में। तो ड्रॉप्स के साथ जब एयर कांटेक्ट में आती है तो एवेपोरेशन प्रोसेस होता है और एयर यानी कि ह्यूमिडिफाई होकर बाहर निकलती है, उसकी डब्ल्यू इंक्रीज हो जाएगी और एंथैल्पी भी इंक्रीज हो जाएगी, टेम्परेचर रिड्यूस हो जाएगा। तो इसको हम कहते हैं एडियाबैटिक सेचुरेटर। एडियाबैटिक इसलिए कि हम हीट ट्रांसफर नहीं होने देते हैं, ये जो जितनी भी आउटर सर्विसेज हैं इसको इंसुलेट करके रखते हैं, और इसमें जो पानी बाहर से आता है कंपेंसेशन के लिए, उसको उसी टेम्परेचर पर रखते हैं जो इसका वेट बल्ब का टेम्परेचर। ऐसा ना हो कि बाहर से गर्म पानी डालते हैं, इसका टेम्परेचर डिस्टर्ब हो जाए। तो ये कांस्टेंट वेट बल्ब टेम्परेचर प्रोसेस कहलाता है, इसी को हम कहते हैं एडियाबैटिक सेचुरेटर। यानी कांस्टेंट वेट बल्ब टेम्परेचर रखकर हम कोई मॉइस्चर ऐड करें एयर में, तो उसको हम एडियाबैटिक सेचुरेशन करते हैं। तो इसमें आप कैलकुलेट कर सकते हैं कि हीट मास बैलेंस लगा के, इसकी डेरिवेशन भी बुक में है, और ये डेरिवेशन को आप छोड़े, मैंने रिजल्ट लिख दिया है। तो यानी कि डेरिवेशन बहुत आसान, एनर्जी इन इक्वल टू एनर्जी आउट वाला फॉर्मूला लगेगा फर्स्ट लॉ थर्मोडायनामिक्स। तो 1 1 1 जो इन पे है, 2 2 2 जो आउटलेट पे है। तो ये एच एफ जो है ना, ये एंथैल्पी ऑफ सैचुरेटेड वाटर, एंथैल्पी ऑफ वाटर at wet bulb temperature HF, saturated liquid water at wet bulb temperature HF। तो ये H1 जो है ना, ये इनकमिंग एयर की इंथैल्पी है, और H2 लीविंग एयर की इंथैल्पी है। तो इस तरीके से हम H1 और H2 कैलकुलेट कर सकते हैं, और कितना मॉइस्चर ऐड हुआ हवा में वो भी कैलकुलेट कर सकते हैं। अगर H1 H2 मालूम है, HF मालूम है, तो W2 और W1 भी कैलकुलेट कर सकते हैं, तो ये इस मामले की मदद से। तो इसके साथ ही हमारा वक्त खत्म होने वाला है। इसके बाद ये जो कॉन्सेप्ट है थर्मोमीटर, वेट बल्ब थर्मोमीटर का, ये वही एडियाबैटिक सेचुरेशन होता है, इसको हम बाद में डिस्कस कर लेंगे। ठीक है जी। एडियाबैटिक मिक्सचर हमने थर्मो 1 में पढ़ाया है, ये वो यहाँ रखी है, थर्मो 1 में पढ़ाया है, और ये इस बुक में भी ये वो दोबारा रिपीट हुआ है। और ये वो प्रोसेस है जो आउटडोर एयर, यहाँ से आउटडोर एयर आ रही है, यहाँ से इंडोर आ रही है, दोनों मिक्स होकर कॉइल के ऊपर जा रही है, एयर कंडीशनर के ऊपर ये एयर जा रही है। तो फाइन व्हाट इज द एंथैल्पी टेम्परेचर ऑफ दिस। तो ये सबसे अहम काम है। जब ये कर लेंगे तो ना यू विल बिकम परफेक्ट एयर कंडीशनिंग डिजाइनर। तो यहाँ हम इसको बंद करते हैं, और उसके बाद इंशाल्लाह नेक्स्ट लेक्चर में आपसे मिलेंगे। एनी क्वेश्चन प्लीज? नो सर, थैंक यू सर। ओके, थैंक यू।